हेलो फ्रेंड्स। और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कॉफ़ी मशीन बनाते हैं माइनक्राफ्ट में। सो फ्रेंड्स, लेट्स गो। हेलो फ्रेंड्स, तो उसके लिए हमको चाहिए होगा मैं तो सिर्फ सरफेस के लिए मैं रख रहा हूँ। उसके लिए उस वाइट टेराकोटा और रेड टेराकोटा सूट करता है सरफेस उसका। तो मैं पहले उसका सरफेस बना देता हूँ। आपको रेड टेराकोटा कैसे रखना है बोल रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 रेड टेराकोटा ऐसे लाइन में रखने हैं। फिर आपको ऐसा सरफेस आपको वाइट टेराकोटा रख देना है। तो दोस्तों, मैंने वाइट टेराकोटा से सरफेस बना दिया और ये रेड टेराकोटा से 4 लॉन्ग करेंगे, 4 बार। मैंने कर दिया। फिर आपको चाहिए होगा स्प्रूस वुड प्लैंक्स, फिर स्प्रूस वुड स्टेयर्स। आपको ऐसे सब लाइन में ऐसे रख देना है। आपको 1 2 यहाँ पे ऐसे तोड़ देना है। यहाँ पे एक गैप होनी चाहिए। फिर यहाँ पे आप स्प्रूस वुड स्टेयर्स रख दीजिए। तो ये टेबल जैसा कुछ बन गया है। अब आपको चाहिए होगा स्क्वाश स्लैब्स और स्क्वाश स्टेयर्स। फिर आपको क्वाश स्लैब्स रखना होगा यहाँ पे, और एक फिर से यहाँ पे ऐसे उल्टा। फिर आपको चाहिए होगा आर्मर स्टैंड और फ्लावर पॉट। कहाँ पे गया ये रहा फ्लावर पॉट। अब आपको आर्मर स्टैंड यहाँ से ऐसे करके इस डायरेक्शन में रखना है। फिर आपको उसकी पोजीशन चेंज करनी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, बिल्कुल ऐसे। और यहाँ पे आपको फ्लावर पॉट रख देना है। फिर आपको चाहिए होगा, और नेक्स्ट स्टेप में आपको चाहिए होगा क्वास्टेयर्स, स्टोन, ब्लॉक ऑफ रेडस्टोन और ये रेड टेराकोटा ऐसे ही मैंने रख दिया। फिर आपको स्टेयर्स रखना है ऐसे। फिर आपको ऐसे, फिर यहाँ पे आपको पिस्टन बस ऐसे उल्टे साइड में रखना है। फिर आपको ये स्टेयर्स स्टोन से ऐसे नीचे ले जाना है। फिर और एक बार देखिए, बिल्कुल ऐसे। फिर आपको करना होगा कि एक चीज़ का ग्लास यहाँ पे रख दीजिए ऐसे। फिर से रेड टेराकोटा, बिल्कुल ऐसे। फिर ब्लॉक ऑफ रेडस्टोन, बिल्कुल ऐसे। फिर आपको चाहिए होगा क्वार्ट्ज स्लैब्स, आपको ऊपर रख देना है। और ये बन गया हमारा कॉफ़ी मशीन। सो दोस्तों, ये हमारा बन गया एक कॉफ़ी मशीन। सो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो पसंद आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर
और लाइक और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।